एक छोटे से गांव में भयंकर बाढ़ आ गई। चारों ओर पानी ही पानी था और लोग घरों की छतों पर फंसे हुए थे। तभी हरे रंग का विशालकाय हीरो हल्क वहां पहुंचा। उसने अपनी ताकत से टूटे हुए पेड़ों को हटाया और रास्ता बनाया। हल्क ने बच्चों और बुजुर्गों को अपनी गोद में उठाकर सुरक्षित जगह पर पहुंचाया। उसने एक बड़े पत्थर से अस्थायी पुल भी बनाया, जिससे लोग निकल सकें। गांव वाले डर के बजाय उम्मीद से भर गए। अंत में हल्क ने मुस्कुराकर सबको सुरक्षित देख राहत की सांस ली। गांव वाले हल्कू का धन्यवाद करते हैं और हल्कू वहां से कूद कर चला जाता है।